हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सलमान। आप देख रहे हैं कामर्स सोल्यूशन यूट्यूब चैनल। दोस्तों, ये स्पीकर बनाया था, इसकी वीडियो भी आपने देखी होगी। स्पीकर बनाया था, काफ़ी अच्छी आवाज़ थी इसकी। तो इसकी आवाज़ फटने लग पड़ी थी आस्ता आस्ता। तो इसकी आवाज़ जो सी ना वो काफ़ी ज़्यादा, थोड़ी सी आवाज़ ज़्यादा करते हैं तो आवाज़ इसकी फट जाती थी। दोस्तों, इसका आज हल निकाला है। तो फ्रेंड, इसका हल जो सा वो निकल गया। अब मैं आपको ना इसकी टेस्टिंग करवाता हूँ कंप्यूटर से लगा के कि आवाज़ हम कितनी करते हैं और ये आवाज़ किस तरह करके आवाज़ फटती है। आपको मैं ना ये चेक करवाता हूँ अभी। अब इसके जो सी वो दोनों तारें हैं, उस केबल वाली और दूसरी यूएसबी पोर्ट, वो सिस्टम से लगा देंगे। अब आप इसकी आवाज़ जो सी वो खुद ही चेक कर लें। दोस्तों, ये आप गौर से देखिएगा, थोड़ी सी आवाज़ भी ज़्यादा करते हैं तो ये आवाज़ इसकी जो सी वो फट जाती है। ऑटोमेटिकली जो इसकी आवाज़ फट जाती है। ज़्यादा आवाज़ से आप इसकी बेस जो सी वो भी नहीं आप आ सकती है। हाँ जी, स्पीकर का म्यूज़िक है, ये मैंने बंद किया है। म्यूज़िक जो सा बैकग्राउंड म्यूज़िक है वो मैंने बंद किया है। आप इसे गौर से देखें। मैंने इसकी अब मेकिंग शुरू करते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को भी लाइक कर दें। ये मैंने स्पीकर का जो सा एक साइड खोल लिया, जिस साइड पे मैंने जो किट लगाई थी 5 वोल्ट वाली, वो मैंने खोल ली इसकी किट। इसकी किट जब तक बाहर निकलती है दोस्तों, वो आप उतने ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को भी लाइक कर दें। दोस्तों, बहुत मेहनत होती है वीडियो बनाते हुए। इसकी जो सी 2 तारें हैं मेन 5 वोल्ट वाली, जो सी वो जाती हैं सिस्टम के साथ लगती हैं। मेन तारें जो सी 5 वोल्ट की हैं जी। जी, तो वो जो सी वो निकाला, ये कैपेसिटर है 16 वोल्ट है, 2200 यूएफ का कैपेसिटर है। ठीक है, जहाँ मार्केट में तो 15 या 20 रुपये का मिल जाता है। मुख्तलिफ रेट होता है मुख्तलिफ जगह पे। इसको मैं इक्वली काट दिया। जिस साइड पे लाइन लगी होती है वो नेगेटिव होती है और जिस साइड पे लाइन नहीं होती वो पॉजिटिव होती है। ये नेगेटिव के साथ लगा दिया और पॉजिटिव जो है वो पॉजिटिव के साथ लगाने लगा हूँ मैं। एक काविया जो सा मेरे पास है था, लेकिन वो ख़राब है, छोटा है अब काविया। ये भी 30 वाट का काविया, ये काम नहीं करता इतना ज़्यादा, लेकिन इसकी मदद से मैं कोशिश करूँगा कि लग जाए। तो इसकी मैं थोड़ी सी तार जो सी वो दरमियान से छील के उसकी जो सी वो रेड और ब्लैक तार है उसके ऊपर इसकी पॉजिटिव नेगेटिव लगा दूँ, ताकि मुझे ना कोशिश करूँगा कि कावी की ज़रूरत ना ही पड़े मुझे। जी, ये कावी की ज़रूरत ना ही पड़े। ये मैंने लगा दिया है। ये काफ़ी मुश्किल से टांका लगा है, लेकिन आप पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ जो इसकी 2 तारें हैं वही लगाएं। कैपेसिटर की जो सी है काफ़ी इजीली आपसे लग जाएगा, लेकिन मेरे से तो बहुत मुश्किल लगा था। अब मैं इसको फिर जो सा वो ग्लू गन के साथ जो सा ना इसके बॉडी के अंदर ही इसको मैं लगा दूँगा। तो इस तरह लगाना है कि ये तारें हिलें, और इसकी ना जब तारें हिलती हैं म्यूज़िक में काफ़ी फ़र्क आ जाता है। इसकी तारें जो सी वो ना हिलें, इसको काफ़ी अच्छे तरीके से जो सा ना मैं ग्लू गन के साथ लगा रहे हैं। जब तारें खींची और इसको अंदर से ना वो खींच ना लगे, ताकि इसके कनेक्शन वगैरह जो से वो ख़राब ना हो। इसको बंद कर देंगे। तो फ्रेंड, इसको मैंने अच्छी तरह बंद कर दिया अल्फ़ी लगा के। ये काफ़ी अच्छी तरह बंद हो गया है। ये वो कंप्लीट हो गया। फिर अब इसकी टेस्टिंग करते हैं। इसकी 2 तारें फिर मैंने लगा लिए कंप्यूटर के साथ। अब आप इसका जो सा वो साउंड चेक जितना मर्ज़ी आप इसका साउंड चेक कर लें, इसको कोई फ़र्क, इसकी बेस में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ गया। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बहुत मेहनत होती है, बहुत पैसे लगते हैं वीडियो बनाने पे। फ्रेंड्स, अब आप इसका साउंड चेक करें स्पीकर का जो है।
तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। इसके अंदर काफ़ी नई चीज़ आपको मैंने बताई दोस्तों, ये कोई नहीं बताता है यूट्यूब पे इस तरह की चीज़ें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शुक्रिया।